अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैं जा रहा हूँ एक दोस्त के साथ उसके गांव। तो वहाँ उनकी ज़मीनें हैं और आपको पता है कि आजकल सीज़न चल रहा है फसलों की कटाई का। तो लोग अपनी अपनी फसलें जो है वो कटवा रहे हैं। तो ऐसा ही कुछ प्रोसेस आज हम जाके देखने वाले हैं। फसलों की कटाई वगैरह तो उन्होंने करवा ली हुई है 1-2 दिन पहले। तो आज जो प्रोसेस होगा वो होगा कि थ्रेशिंग का, जिसमें अनाज को पौधों से अलग किया जाएगा मशीन के ज़रिए। तो ये प्रोसेस आपको भी दिखाएंगे इंशाल्लाह इस वीडियो में कि कैसे अनाज को पौधों से अलग किया जाता है मशीन के ज़रिए, और फार्मिंग रियल में होती कैसे है, क्या प्रोसेस होता है उसका। ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में हम लोग आपको दिखाने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कीजिएगा। सो लेट्स गो।
अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखें हम लोग पहुंच गए थे और आपने देखा होगा वो मशीन आपको दिखाई है जो वो अभी आएगी और फसल काटेगी। और ये हम लोग बस घर की तरफ जा रहे हैं। फिर थोड़ी देर तक आपको उस जगह लेके जाएंगे जहाँ पे फसल की कटाई होगी। तो इस ब्लॉग को एंड तक देखिएगा ताकि आपको भी पता चल सके कि रियल में फार्मिंग कैसे होती है।